जुकाम नजला क्यों हो जाता है? नींद पूरी नहीं होती तो नजला जुकाम के असबाब होते हैं। जिस्मानी कमजोरी, देर तक सर्द माहौल में रहना, गर्म तासीर वाली चीजें खाना, मुर्रगन, तली हुई भुनी हुई ग़िज़ाओं का ज्यादा इस्तेमाल, गर्म खाने के बाद ठंडा पानी पीना, धूप से आने के फौरन बाद ठंडे पानी से नहाना, ठंडा पानी पीकर गर्म चाय या कॉफी पीना। मौसम सरमा में, सर्दियों में नज़ला जुकाम वाले अफराद को चाहिए कि बिला वजह घर से बाहर ना निकले और मौसम की तब्दीली के साथ उसकी मुनासबत से लिबास का भी एहतिमाम करें। डेली रात में मुट्ठी भर भुने हुए काले चने छिलकों समेत खा लें। फिर 1 घंटे तक पानी या चाय ना पीजिए, कोई भी पीने की चीज ना इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाहुल करीम दायमी नज़ला दूर हो जाएगा।